हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आपके मोबाइल की स्क्रीन में कुछ ऐसा समस्या आ रहा है तो यह वीडियो आपके लिए सिर्फ। सबसे पहले अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आए। स्क्रीन पे आने के बाद सेटिंग को ओपन करें। सेटिंग को ओपन करने के बाद सर्च वाले आइकन पर क्लिक करें। उस पर सर्च करें पॉकेट मोड। पॉकेट मोड सर्च करने के बाद फर्स्ट में ही आएगा। पॉकेट मोड वाले आइकन पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करें। स्क्रॉल करने के बाद आप ये स्क्रीन पर देख सकते हैं पॉकेट मोड वाले आइकन को टर्न ऑफ कर दें। यह करने से आपकी समस्या दूर हो जाएगी। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। जब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।